नमस्कार दोस्तों, डेयरी फार्मिंग डे 2। दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने अपनी सारी गायों को नहीं दिखा पाया था, तो चलिए आगे की गायों को मैं आज दिखाता हूँ आपको। दोस्तों, हमारी ये जर्सी क्रॉस गाय है जिसकी मिल्किंग लगभग 12 से 13 लीटर की है। दोस्तों, ये वाली गाय हमारी HF क्रॉस है जिसकी मिल्किंग लगभग 10 लीटर के आसपास है। और दोस्तों, ये वाली हमारी जर्सी है जिसकी मिल्किंग लगभग 12 लीटर के आसपास है। दोस्तों, आप लोग देखते तो हो वीडियो, लेकिन वीडियो को लाइक नहीं करते। एक लाइक तो कर दिया करो यार। दोस्तों, आप लोगों के लिए वीडियो बनाने में काफ़ी समय लगता है, इसलिए एक लाइक तो बनता है। चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट